बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वॉच टाइम्स में हूँ आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नौसरबाज़ों, ठगबाज़ों, बहरूपियों, लुटेरों और फ्रॉडियों से भी बच के रहें। नाज़रीन, आपको मालूम है कि मार्केट में तरह तरह की कंपनीज आ रही हैं और स्पेशली पाकिस्तान की जो सादा लू आवाम है उनको लूट रही हैं, और इदारे हमारे वो भी हाथ पर हाथ धरे बैठे हुए हैं। और आजकल आपको मालूम है कि ट्रेयर फन ने स्कैम किया, फिर ओरिजिन एलजीएनएस भी अब स्कैम करने जा रही है, तो फिर दीगर और कंपनीज आ गई हैं और लोगों को ये कहा जा रहा है जी कि आपकी जो इन्वेस्टमेंट डूबी है आप अपनी वो इन्वेस्टमेंट रिकवर कर सकते हैं। आजकल एक कंपनी की बहुत ज़्यादा धूम है, एक तो फ्लिप एंड ग्रो है, उसके ऊपर अलग से प्रोग्राम करूंगा। लेकिन फॉर एवर बिजनेस के नाम पर एक और कंपनी मार्जे वजूद में आई है। इसका भी जो प्लेटफॉर्म है हू बहू फॉर यू रियल ट्रेडर्स का था, जिसमें शेख साजिद पाकिस्तानी अवाम को अरबों रुपए का चूना लगाकर मुल्क से फरार हो चुका। तो अब फॉर एवर बिजनेस के नाम से एक कंपनी आई है जो दावा करती है कि हम गोट फार्मिंग करते हैं, वो दावा करते हैं कि हम कैटल फार्मिंग करते हैं, फिर साथ साथ वो ये भी दावा करते हैं कि हम डेयरी फार्मिंग भी करते हैं। अब इस कंपनी की पीडीएफ जब मैंने रीड की, क्योंकि इस कंपनी के जो डायरेक्टर हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, मोहम्मद काशिफ साहब हैं, तो उन्होंने लोगों को 7 से 9%, 6 से 8% और 9 से 11% प्रॉफिट का झांसा देकर लूटने का प्लान बनाया। अच्छा, ये लोग करते क्या हैं? ये लोग कहते हैं जी हम आपको ई स्टाम्प भी देते हैं, गारंटी का चेक भी देते हैं, लेकिन 6 माह साल ये लोग काम करते हैं और फिर इस मुल्क से रफू चक्कर हो जाते हैं, क्योंकि उनको मालूम है कि उन्होंने पैसे मुख्तलिफ जगहों पे देने, तो उनको कोई पूछेगा नहीं। अब अगर फॉर एवर जो कंपनी है इसके में जो पीडीएफ जो मुझ तक पहुंची है, जब मैंने उसको रीड किया तो इन्होंने 4 प्लान दिए हैं। बेसिक है, प्रीमियम है, एलीट है और इसके साथ साथ एग्जेक्टिव है। अच्छा, ये लोग दावा करते हैं जी कि आप बेसिक में अगर 1 साल के लिए लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हम आपको 6 से 8% प्रॉफिट देंगे। फिर ये कहते हैं जी प्रीमियम में आप 2 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट करते हैं तो 7 से 9% तक आपको प्रॉफिट देंगे। फिर ये लोग ये भी दावा करते हैं कि इलीट क्लास यानी कि इलीट में, अब इलीट वर्ड बेसिकली इलीट क्लास आपको मालूम है कौन से लोग होते हैं, कि इलीट में आप 3 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट करते हैं तो 8 से 10% आपको प्रॉफिट दिया जाता है। फिर इन लोगों का एक और दावा है कि एग्जेक्टिव में आप 4 लाख की इन्वेस्टमेंट करें तो हम आपको 9 से 11% तक का प्रॉफिट देंगे। अब मेरा सवाल यह है, मैंने कोशिश की है कि मोहम्मद काशिफ साहब से उनका मौकफ जान सकूं कि आप ये इतना ह्यूज प्रॉफिट जनरेट कहाँ से करते हैं। इससे पहले फॉर यू रियल ट्रेडर्स वाले भी हु बहू इसी शक्ल में उन्होंने स्कैम किया, उन्होंने इसी तरह बड़ा मुनाफा देकर अवाम को बेवकूफ़ बनाया, फिर स्कैम किया, नैब में दरखास्तें दी गई। लेकिन आपको मालूम है कि हमारे इदारे जिस तरह काम करते हैं, अब नैब में दरखास्तें ज़ेर इल्तवा हैं। फॉर यू रियल ट्रेडर्स के बाद फॉर एवर वाले आए और उन्होंने कहा जी कि गोट फार्मिंग, फिर डेयरी फार्मिंग, फिर कैटल फार्मिंग। अब सवाल सिर्फ एक सिंपल सा है। आप कहते हैं जी कि आप SCCP सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान से रजिस्टर्ड है, आप कहते हैं कि आप फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू यानी कि FBR से रजिस्टर्ड है। तो मेरे भाई, FBR हो गया या SCCP हो गया, आप 8 से 10 हज़ार रुपया एक सर्टिफिकेट लेने के लिए पे करते हैं, वो आपको सर्टिफिकेट जारी कर देते हैं। तो उस सर्टिफिकेट का मतलब ये नहीं होता कि आप आवाम से क्राउड फंडिंग ले सकें। आप ये जो क्राउड फंडिंग ले रहे हैं ये गैर कानूनी है। क्योंकि दूसरा सबसे बड़ा सवाल ये है, एक तो आप गैर कानूनी है, दूसरा बड़ा सवाल ये है कि इतना ह्यूज प्रॉफिट जनरेट नहीं हो सकता। उसकी बुनियादी वजह क्या है कि आपके पास लेट्स सपोज आपके पास जानवर भी हों, उन जानवरों की देखभाल के लिए भी आपको मुलाजमिन रखने पड़ेंगे। फिर जिस जगह पे आपने जानवर रखे होंगे, जाहिर बात है वो जगह आपने रेंट पे ली होगी, उसका रेंट भी आपने निकालना है, फिर आपने प्रॉफिट भी देना है। तो ये आप कहाँ से जनरेट करते हैं? टोटली मनी रोटेशन नाजरीन ये की जा रही है। फॉर एवर वाले भी मनी रोटेशन कर रहे हैं, जहाँ फॉर यू रियल ट्रेडर्स वाले मनी रोटेशन करते रहे, अब ये लोग भी मनी रोटेशन कर रहे हैं और लाहौर में इन्होंने ऑफिस बनाया है और लोगों को तरगीब दे रहे हैं बड़े इनाम का, बड़े प्रॉफिट का। जिस तरह मैंने आपको 4 इनके बेसिक प्लान आपको बताए कि 6 से 8%, 7 से 9%, 8 से 10%, 9 से 11%। लाख रुपए पर आपको अगर ये 6 हज़ार भी प्रॉफिट देते हैं, प्रॉफिट नहीं होता, बुनियादी तौर पर आपके पैसों में से ही आप वो पैसे वापस कर रहे होते हैं। फिर जो ई स्टाम्प आपको दिया जाता है, अब उस ई स्टाम्प के ऊपर आप कहाँ पे FIR करेंगे? क्योंकि इससे कबल
फ्यूचर विन एडवर्टाइजिंग प्राइवेट लिमिटेड वालों ने भी देखें कितना बड़ा स्कैम किया, अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज ने कितना बड़ा स्कैम किया, अभी ये फॉर एवर वाले भी ये बहुत बड़ा स्कैम करके भागेंगे। तो इस कंपनी में आपने इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। आप देखें 6 से 8% के लालच में आकर आपने बड़ी मेहनत से ये पैसे कमाए होते हैं और ये इन नौसरबाजों को दे देते हैं, जो आपको 6 माह तक आपके पैसों में से ही वापस कर रहे होते हैं और आप खुश हो रहे होते हैं कि आपको प्रॉफिट मिल रहा है। तो दुनिया में कोई भी ऐसा बिजनेस नहीं है कि जो आपको महाना 5% भी जनरेट करके दे सके। चले एक प्रॉपर्टी का प्रोजेक्ट अगर लॉन्च होता है, वो 2 से 3% अगर रेंट देते हैं, तो उनके पास वो लैंड होती है, वो लैंड वो तामीर कर रहे होते हैं। वहां से एक समझ आता है कि इन्वेस्टमेंट आती रहेगी और प्रॉपर्टी का प्रोजेक्ट है वो बूस्ट अप होता रहेगा, बिल्ट अप होता रहेगा। तो ये जो फार्मिंग वाले हैं, डेयरी फार्मिंग हो गया, कैटल फार्मिंग हो गया, गोट फार्मिंग हो गया, टोटली फ्रॉड होता है। तो इन कंपनीज में आप इन्वेस्टमेंट मत करें। अगर फॉरएवर के जो मालिक है मोहम्मद काशिफ, वो अपने मौकफ से आगाह करेंगे, तो हम तो दावा करते हैं जो रियलिटी बेस के ऊपर, फिजिकल बुनियादी के ऊपर प्रोजेक्ट लेके आएगा, जो बताएगा कि वो जनरेट कहाँ से कर रहा है, तो ताहिर नसीर उसको प्रमोट भी करेगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेजबान ताहिर नसीर को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।